तो आज हम जानेंगे हर्ट साउंड के बारे में। तो अगर हम हर्ट साउंड की बात करें तो ये हर्ट साउंड तब आती है जब हमारे हर्ट के जो वेल्व्स होते हैं जब वो क्लोज होते हैं। अब हर्ट साउंड जो होती है वो पूरे कार्डियक साइकिल में आपको दो तरह की साउंड सुनाई देती है, जिसे कि हम लब एंड डब बोलते हैं। तो जो लब साउंड होती है जिसे कि हम फर्स्ट हर्ट साउंड बोलते हैं, ये तब हमें सुनाई देती है जब हमारे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जो है, जिन्हें कि हम बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, वो क्लोज होते हैं। एंड जो सेकेंड टाइप की जो साउंड होती है जिसे कि S2 साउंड बोलते हैं, यानी कि जो डब साउंड होती है, ये तब प्रोड्यूस होती है जब हमारे सेमी ल्यूनार वॉल्व यानी कि आर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व जब क्लोज होते हैं तब हमें सुनाई देती है।